हाजिर हाँ दोस्तों, तुहाडे सन्मुख प्रसिद्ध कहानीकार शरण मक्कड़ होरां दी एक कहानी है, सत रंग हनेरे दे। उहदियां अखां अगे बेरोजगारी मूँह टड्डी खड़ी सी, जिसने उहदे सारे टब्बर नूं हड़प कर जाना सी। जेकर मेरी नौकरी चली जांदी तां वी उहने इन्ना उदास नहीं सी होणा। उहदे जुस्से विच बल सी, उह मेहनत मजदूरी कर सकदा सी। हुण उहनूं लग रिहा सी जिवें उहदी तकदीर नूं किसी ने वाधू समान समझ के परछत्ती उपर टंग दिता सी। राम लाल उहनूं दस गया सी कि उहदे उपर 5,000 रुपए गबन दा दोष है, जिहड़ा किसी वक्त भी उहनूं मुसीबत दे पट्ठ विच चोक सकदा है। जगीर सिंह दे सामणे उहदी बीमार विधवा मां की मजबूरी सी, जवान भैण दे हथ पीड़े करन दा फर्ज सी, छोटे दोहां भरावां दीआं फीसां अते दाखले जाण वाले सन। इन्हां फिकरां दे वहण विच उह भुल गया कि चाह पाणी उबल उबल के सुक रिहा सी ते सलमा उहदे क्वार्टर विच बैठी सी, जिहदे लई उह चाह बनाउण लई रसोई विच आया सी। 3 दिन पहलां ਉਹ ਸਲਮਾ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅੱਜ ਉਹ ਆਪਣਾ ਤਦੀ ਕਿਰਨ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਤਹਿਆਂ ਹੇਠ ਲੁਕਾਈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆਈ ਸੀ। ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ 4 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਹੋਈ ਲੜਾਈ ਦਾ ਚੇਤਾ ਆਇਆ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਸੇਠ ਦੇ ਮੁਨਸ਼ੀ ਦਾ ਗਲ ਘੁੱਟ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗਾ ਸੀ। ਪਰ ਉਹਦੇ ਦੋਸਤ ਰਾਮ ਲਾਲ ਨੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਛੁਡਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁਰਾਣੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਦਾ ਬਦਲਾ ਲਿਆ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਸੇਠ ਅੱਗੇ ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਭੈਣ ਕਰਤਾਰੀ ਦੀ ਸੁੰਦਰਤਾ ਦੇ ਐਸੇ ਪੁਲ ਬੰਨੇ ਸਨ ਕਿ ਸੇਠ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਲਈ ਤੜਫ ਉੱਠਿਆ ਸੀ। ਕਰਤਾਰੀ ਦੀ ਅਣਦੇਖੀ ਅਤੇ ਅਣਸ਼ੋਹੀ ਸੁੰਦਰਤਾ ਸੇਠ ਨੂੰ ਤੜਫਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਸੇਠ ਦੇ ਮੁਨਸ਼ੀ ਦੇ ਜਾਲ ਦੀਆਂ ਤੰਦਾਂ ਕੱਸੀਆਂ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ ਸਨ। ਉਹਨੇ ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸੁਨਹਿਰੀ ਸੁਪਨੇ ਦਿਖਾਏ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਤਰੱਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਟੱਬਰ ਦੀ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਸੀ। ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਅੱਗੇ ਉਜਲਾ ਭਵਿੱਖ ਸੀ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਲਈ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਸੀ। ਜਿਸ ਵਕਤ ਮੁਨਸ਼ੀ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਹੁਣ ਉਹਦਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਮੋੜੇਗਾ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਅਸਲ ਆਸ਼ਾ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਸੁਣਦਿਆਂ ਸਾਰ ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸੱਤੀ ਕੱਪੜੀ ਅੱਗ ਦੇ ਭਾਂਬੜ ਬਲ ਉੱਠੇ। ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਮੁਨਸ਼ੀ ਦੀ ਅਲਖ ਮੁਕਾਉਣ ਲਈ ਉੱਠ ਪਏ। ਜੇਕਰ ਰਾਮ ਲਾਲ ਵਿੱਚ ਪੈ ਕੇ ਮੌਕੇ ਨੂੰ ਨਾ ਸੰਭਾਲਦਾ ਤਾਂ ਮੁਨਸ਼ੀ ਕਦ ਦਾ ਮੁੱਕ ਮੁਕਾ ਚੁੱਕਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀ ਕਾਲ ਕੋਠੜੀ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਹੁੰਦਾ। ਰਾਮ ਲਾਲ ਸੇਠ ਪਾਸ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਤੋਂ ਨੌਕਰ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੁਨਸ਼ੀ ਨਾਲ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਖਤਰੇ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਉਹ ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਵੀ ਜਿਸ 'ਤੇ ਚਾਹੇ ਗਬਨ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਬਣਵਾ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਉਹਦੇ ਜਾਲ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਦਾ ਵਚ ਨਿਕਲਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਸੀ। ਰਾਮ ਲਾਲ ਨੇ ਇਕੱਲ ਵਿੱਚ ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬਜ਼ਾਰੀ ਔਰਤ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ 1 ਦਿਨ ਲਈ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਬਣ ਜਾਏਗੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੱਪ ਵੀ ਮਰ ਜਾਏਗਾ ਅਤੇ ਲਾਠੀ ਵੀ ਬਚ ਜਾਏਗੀ। ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਆਤਮਾ ਇਸ ਦੀ ਸਾਖਸ਼ੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਦਾ ਢੇਰ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਸਾਰੀ ਬਾਗਡੋਰ ਰਾਮ ਲਾਲ ਦੇ ਹੱਥ ਫੜਾ ਦਿੱਤੀ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਸਲਮਾ ਦੇ ਕੋਠੇ 'ਤੇ ਗਏ। ਨਜ਼ਮਾ ਬਾਈ ਨਾਲ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀ ਅਤੇ ਸਲਮਾ ਜਾਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਸੀ। ਰਾਮ ਲਾਲ ਮੁਨਸ਼ੀ ਦੀ ਜੇਬ ਗਰਮ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਸੇਠ ਪਾਸ ਗਿਆ। ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਸੇ ਰਾਤ ਸੇਠ ਦੀ ਕਾਰ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਥਾਂ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੀ। ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਰਾਮ ਲਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਤਾਰੀ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਈ ਸਲਮਾ ਸੀ। ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਵਿੱਚ ਸਲਵਾਰ ਕਮੀਜ਼ ਪਾਈ ਦੁਪੱਟੇ ਨਾਲ ਸਿਰ ਕੱਜੀ ਸਲਮਾ ਉਹਨੂੰ ਕਰਤਾਰੀ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਸੀ। ਸਲਮਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਬਥੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਹ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਲਮਾ ਸੀ। ਸਲਮਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਵਿਕਣ ਵਾਲੀ ਸਲਮਾ। ਕਾਰ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਸੇਠ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਦੈਂਤ ਦੇ ਆਕਾਰ ਵਰਗਾ ਨਿੱਜੀ ਨੌਕਰ ਸੀ।
अगे वध के सेठ ने सलमा का हथ फड़िया ही सी कि जगीर सिंह दियां रगां विच दौड़दे तत्ते लहू ने उबाला खादा। जगीर सिंह ने पूरे जोर नाल सेठ दे जुबाड़ियां ते कसन कढ मारिया। सेठ दा नौकर अगे वध्या, जगीर सिंह उहदे नाल गुत्थम गुत्था हो गया। सेठ विच होर कसुन खाण दी हिम्मत नहीं सी। राम लाल हक्का बक्का होया देखी जा रहा सी। उहदी समझ विच नहीं सी आ रहा कि उह की करे। उस वक्त राम लाल विच भी जगीर सिंह दे सामने जाण दी हिम्मत नहीं सी। है कोई माई दा लाल जिहड़ा मेरी भैण वल मैली अखी वेखे, मैं उहदे सीरमे पी जावां। सेठ ते उहदा नौकर कार विच बैठ के जा चुके सन, पर जगीर सिंह अजे भी भुखे शेर वांग दहाड़ी जा रहा सी। इन्हां ख्यालां विच गुआचे जगीर सिंह नूं याद ही ना रहा कि उहने चाह दा पाणी चुल्हे उपर रख्या होया है। चाह दा पाणी कदे दा सुक चुका सी। खाली पतीली सड़ के काली हो गई सी। सड़न दी बो आउण ते सलमा रसोई विच आई ते कहा, चाय रहने दीजिए भाई जान। उहने कोल पए परने नाल पतीली उतारी। मेरे मुकद्दर भी इस जली हुई पतीली जैसे हैं भाईजान, मैं तो समाज में रेंगता हुआ एक गंदगी का कीड़ा हूँ। सलमा दियाँ सिसकियाँ उतर आईयाँ। पगली, ऐसा क्यों सोचती हैं, अब मैं जो हूँ उसी एहसास को साथ लिए तो आपके पास आई हूँ। आप मेरी बात मान लीजिए, आपको मेरी कसम, अपनी करतारी की कसम भाईजान, आप जे रख लीजिए, ज़्यादा तो नहीं, सिर्फ 5,000 हैं। मैंने अपने जेवर बेच दिए हैं, इससे आप अपनी गिरवी रखी जमीन छुड़ा लें जहाँ कोई कारोबार कर लें। जगीर सिंह हैरान अखा नाल सलमा वाल देख रहा सी कि उसनूं गहने पे जमीन का किमें पता लगा। भाईजान, मुझे सब पता है, मैं रामलाल जी से मिली थी और ना जाने कितने बहाने बनाकर जहाँ आई हूँ। आपको मेरी कसम भाईजान, ये रख लीजिए, मुझे विश्वास है कि अब आप पर कोई आंच नहीं आएगी। वो सेठ नू भी मिली सी, ये भेद उन्हें अपने अंदर लुका लिया। नहीं सलमा, नहीं, मैं ये रकम नहीं ले सकता, मुझे माफ़ कर दे। सलमा दियाँ अखा भर आईया। उस दियाँ उबर दियाँ सिसकियाँ आख रही सन कि उन्हें माँ बाप भैन भरा किसी का प्यार नहीं सी वेख्या। जो देखिया सी ता सब कुछ सिमट के जगीर सिंह दे रूप विच आ गया सी। नहीं ता जदों दा उस होश संभालिया, गुनाहां दी भरी हुई जिंदगी दी दलदल देखी, जदों भी उन्हें इस गुनाह तो दूर जाना चाहिया, उहदा पिंडा चाबकां दियां लाशां नाल नीला हो जांदा ते उहदा वजूद सिमट के नजमा बाई दे कोठे नाल समझौता कर लैंदा। नजमा बाई ने उस नूं बचपन विच खरीदिया सी, होर तां कुछ नहीं। सलमा नूं इक धुंधला जिहा घर याद सी ते मेले दी भीड़ जिस विच उह गुआच गई सी। उहदे आपणियां दी पछाण दे नक्श इन्ने धुंधले हो गए सन कि उहनूं किसे दी पछाण नहीं सी। ते इकदम उसे रात सब गुआचे रिश्ते जगीर सिंह विच्चों साकार हो गए सन। वो बहनें कितनी खुशनसीब होती हैं जिनके पास आप जैसे भाईजान होते हैं, उनके लिए जे जिल्लत तो बाकी दी गल उहदे गले दे अंदर अटक गई। उहदियां अखां बरसाती नाले वांग बह तुरियां। रो नहीं पगली, मैं जिंदा हूँ, देखता हूँ किसकी हिम्मत है जो तेरी तरफ आँख भी उठाकर देख सके। उहने अथरू पूंझ के सलमा नूं अपने सीने नाल ला लिया। माँ ते करतारी जदों गुरद्वारे तो वापस आईयां ता अचानक जगीर सिंह नूं सलमा नाल इंज देख के हैरान दियां हैरान रसोई दे बाहर ही खड़ियां रह गईयां। माँ, हैरान ना हो, खुश हो, देख ये तेरी दूजी धी है, करतारी साडी भैण है, ये भी साडी भैण है। जगीर सिंह खुशी नाल झल्ला हुंदा जा रहा सी। हुण तां मैं करतारी तो पहला तेरे हथ पीड़े करांगा सलमा, ते तेरा पैसा ब्याज समेत वापस करांगा। वीर जी, रसोई विच ही खड़े रहोगे, भैन नूं अंदर लैके चलो, मैं चाह बना के लियाई। हाँ माँ, सुनो तुसी जल्दी जल्दी सारा समान बन लवो, अज रात दी गड्डी असीं सारिआं ने अपने पिंड जाना है हमेशा लई।
कि आज ये सच है भाईजान, मैं भी आपके साथ, आपके साथ, आपके साथ भाईजान, मैं भी। सलमा खुशी नाल पागल हुई जा रही सी। अरे हम गांव जा रहे हैं, मुझे भाईजान भाईजान नहीं करतारी की तरह वीर जी बुला कर। जगीर सिंह दी ए हल्की जी झिड़क सुन के सलमा नूं लगा उहदे वीर ने रत दे दरिया विच तरदे मगरमच्छां नूं फड़ के चिथ सुटिया सी ते उहदी जिंदगी दे काले शाह हनेरियां विचों इंद्र धनुष दे सत रंग उगड़ आए सन। शुक्रिया दोस्तों।